हेलो गाइस, वेलकम टू गाइस, वेलकम टू बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो हम लोग के भाई लेकर आए आपके एक तो नया वीडियो का एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है आप लोग देखा है जिसकी ऊपर गिरा दिया है जैसे फर्स्ट टाइम देख रहा होगा। सो गाइस वीडियो आज बनाने का मकसद क्या था बोलने से इंजन का ऊपर एक प्राय प्रॉब्लम आता है भी दोस्त लोग दे रहा है। सो अभी इसका प्राय प्रॉब्लम इसमें ये डिस्टर्ब रहता है प्राय ज़्यादा रॉक का ये दम रहता है इसके लिए वेल्डिंग करने से हो जाता है पर वेल्डिंग नहीं किया इसमें नहीं बोल रहा है। अभी इसको पूरा हो गया देख रहे हैं अभी बाहर आगे का सुना है। सो गाइस बहुत खोल के कर रखा है जोड़ने में तो हम लोग का ज़्यादा लग जाएगा। देख रहे हैं टायर वायर इधर आगे में वो टैंकी शैंकी सब लग गया। तो हिमालयन 410 से गाइस का इंजन भी इधर हम लोग खोल के रखा है। एंड गाइस आप लोग का भाई नया वीडियो लेके आया। सो वीडियो में लाइक एंड सब्सक्राइब शेयर कर दीजिए और कमेंट में जरूर बताइए कैसा है वीडियो हम लोग का। सपोर्ट कीजिए।